स्पेशल फोर्सेस मीटिंग। हम सभी वो लोग हैं जो अपने अपने काम में सबसे ज्यादा माहिर हैं, जो हमारे बजट में आए। इस मिशन में हर तरफ से खतरा मिलने वाला है, जैसे कि जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक ज्वालामुखी, जैसा कि मेरा असिस्टेंट कहना चाहता है, अनपढ़ कहीं का असिस्टेंट तुम हो। एक्चुअली ये कॉम्पोजिट ज्वालामुखी है, इसकी शेप और हाइट से पता चलता है ये मामूली ज्वालामुखी नहीं है। ओके, ज्वालामुखी नहीं, भूल जाओ, मैंने ज्वालामुखी कहा था। ये है एक बहुत बड़ा महाहत्या। पर दिखता तो बिल्कुल ज्वालामुखी जैसा ही है। और अब सबसे डरावनी बात, ये है उनकी सरबरी लीडर। ये हमारी फोटो कहां से आ गई? नेक्स्ट, हम सेल्फी ये देखने से पहले मेरी आंखें झुक गई। रोटनी, नो सेल्फीज। ये उनकी खतरनाक लीडर है। एक मिनट, क्या तुम इसे जानते हो? कौन? मैं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, एकदम नहीं। लाइफ में कभी से देखा है? कौन है ये? मुझे क्या पता। पक्का झूठ बोल रहे हो, पर क्या आगे बढ़ रहे हैं? ग्रेट, तो प्लान क्या है? हाँ, तो प्लान ये है दोस्तों। स्टेप 1, हम चोरी छुपे पहुंचेंगे ईगल आइलैंड। और स्टेप 2, हम महाद्यान के अंदर घुस जाएंगे। समझे? एंड स्टेप 3, इस महाद्यान को तोड़ देंगे, मतलब जैसे तैसे कर ही लेंगे। कोई प्लान नहीं है। और ये सब करेंगे बर्ड आइलैंड और पिगी आइलैंड के तहत तहस होने से पहले। एंड अ प्लान हिट। ओके, पर मेरे कुछ सवाल है। एक तो तुम लड़कियों के सवाल खत्म नहीं होते। आई डोंट नो व्हाई। हाँ, तो हम आइलैंड पर पहुंचेंगे कैसे? ये महाअज्ञान है क्या और हम उसे तोड़ेंगे कैसे? ये सब हमने कर ही लिया, तो वहां से सही सलामत निकलेंगे कैसे? क्योंकि प्लान में ऐसा कुछ नहीं है। बिल्कुल सही लीडर ये क्यों नहीं है? मेरे हाथ नहीं बहुत स्मार्ट है। हाँ, तेरी तो बहन है, तू तो बोलेगा। माइक लीडर, क्या? मैं कुछ नहीं किया। आपके पास ईगल आइलैंड का नक्शा है? क्या? नहीं, कोई नक्शा। ओह, ये तो नक्शा है। और नहीं तो क्या रिक्शा है? ओके। क्या? एक मिनट रुको, तुमने कोई आवाज सुनी? कौन सी आवाज सुनी है? जैसे कोई कुकर की सीटी। मुझे तो ऐसी आवाज आ रही है। बुलावा आने वाला था। मर गए। सही निशाना लगाया है अब वो दुम दबाकर भागेगा। भागेगा? कौन दुम दबाकर भागेगा? हाँ, वो कौन? सांप, वो सांप भाग जाएंगे। तुम ये सवाल करते रहते हो। I'm so sorry. ओ